अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू मसाला दरबार। मैं हूं शर्मीन और आज हम बनाने वाले हैं कीमा पाव। और इसके अंदर जो हम कीमा भरने वाले हैं ये एक अलग ही तरह से न्यू स्टाइल में बनाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ मैंने चिकन चंक्स लिए हैं। देखिए कीमा से थोड़े से बड़े चंक्स हैं, हाफ kg हैं ये। इस तरह से छोटे छोटे पीसेस में मैंने इसे काट लिया है। इसके साथ हमें कुछ मसाले लगेंगे जो मैं आपको बताते जा रही हूँ, इसमें डालते जा रही हूँ। चिकन क्यूब है, ये 1 टीस्पून है। मस्टर्ड पाउडर या सॉस ले लें। गार्लिक पेस्ट है ये मैंने रखा। ब्लैक पेपर पाउडर, रेड चिली फ्लेक्स और सॉल्ट है। ये सूखे मसाले इसके अंदर जाएंगे। चिकन पाउडर भी आप ले सकते हैं क्यूब के जगह में। अच्छे से इसे इसमें लगाएंगे, अभी हम मिक्स करेंगे। इसके साथ और कुछ चीज़ें जैसे ये चॉप कोरिएंडर लीव्स है, ये थोड़ी खुशबू और टेस्ट के लिए है। 2 एग्स डालूंगी मैं इसमें, ये बाइंडिंग एजेंट है इसमें। इसके बाद मैं कॉर्नफ्लावर डालूंगी इसमें, ये 2 टेबलस्पून है। ये भी इसे बाइंड करने में, मसालों को इकट्ठा रखने के लिए ज़रूरी है। सोया सॉस डालेंगे हम इसमें 2 टेबलस्पून। ये एकदम यूनिक सा हम कीमा रेडी कर रहे हैं। इसमें ये चीज़ क्रीम है, ये 2 टेबलस्पून डाली है मैंने। अगर आपके पास नहीं है तो आप हैंग कर्ड भी डाल सकते हैं, पानी निकाला हुआ दही जिसे कहते हैं, वो 2 टेबलस्पून इसमें डाल सकते हैं। मोज़रेला चीज़ है, ये 3/4 कप है, ग्रेट करके मैंने रखा है इसे। अब इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे मैरिनेट करके रखने की ज़रूरत नहीं क्योंकि चिकन बोनलेस है। और देखें आपने कितना छोटा चंक्स है, तो इसलिए इसे साथ साथ भी बनाएंगे। 3 टेबलस्पून ऑयल डालेंगे हम इसमें। आप चाहें तो छोटी छोटी पैटी जैसा भी बना सकते हैं इसको, लेकिन ये बाइंड होने में थोड़ा प्रॉब्लम होगा और पक नहीं पाएगा, इसलिए हम इसे इस तरह से बनाएंगे। ये टोटल 10 मिनट्स के अंदर बन जाएगा। इस मैरिनेशन को आप 1 हफ्ते तक फ्रिज में रख सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। इस तरह से हम अच्छे से फैला के इसे छोड़ देंगे। ऑयल कम ही डाला है क्योंकि इसमें चीज़ भी है, जो वो भी अब मेल्ट होने के बाद ऑयल का काम करेगी। इस तरह से फैला के इसे छोड़ देंगे थोड़ी देर पकने के लिए। थोड़ी देर हो गई है, देखिए 3-4 मिनट हो गए। ऑयल छोड़ना चालू हो गया साइड साइड से। अब हम इसे धीरे धीरे पलट देंगे। देखिए गोल्डन कलर आ गया अच्छे से इसका। अब हम इसे उलट पुलट कर पका लेंगे। अच्छे से नीचे से खुरच के पकाया, उन्हें जलने का डर है। ये इतना टेस्टी कीमा बन के तैयार होगा, बिल्कुल अलग सी इंग्रेडिएंट में बनने वाला है ये। देखिए ये अभी ही गल गया है, लेकिन हम इसे कुछ देर और पकाएंगे, करीबन 10 से 12 मिनट टोटल इसे कुक होने में लगेंगे। देखिए इस तरह से ये हो गया है, बिल्कुल भी चिपक नहीं रहा। पाव हम बीच में से इसे खोल के नाइफ की मदद से इस कीमे को हम उसके अंदर भर देंगे। ये कीमा आप सॉस के साथ ही खाएं, इसमें प्याज वगैरह की ज़रूरत नहीं लगेगी, बहुत टेस्टी बनता है। ज़रूर ट्राई करें मेरी रेसिपी को और मुझे इसका फीडबैक ज़रूर दें कमेंट बॉक्स में। ये रेडी हो गया है, देखिए बहुत ही सिंपल, बहुत ही टेस्टी। ज़रूर बनाएं और मेरे साथ जुड़े रहें। सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। That's all for now.
अल्लाह हाफ़िज़।